तो गाइस मैं एक सीरीज शुरू करने वाला हूँ पीसी बिल्ड के ऊपर, जिनका बजट बहुत ही कम, उन लोगों को भी हेल्प मिल जाएगा और जिनका बजट बहुत ही बढ़िया उनको भी थोड़ा बहुत हेल्प मिल जाएगा। क्योंकि हर किसी के पास उतना बजट नहीं होता है जो कि एक हाई एंड पीसी बिल्ड करे, ठीक है। और जिनके पास बहुत बढ़िया बजट होते हैं वो भाई बहुत बढ़िया पीसी बिल्ड कर सकते हैं। लेकिन मैं जो पीसी बिल्ड सीरीज शुरू करने वाला हूँ, इधर से मैं 10,000 से शुरू करके आगे जाकर मैं आपको एक एक करके हर एक बजट के अंदर एक पीसी बिल्ड आपको दिखाऊंगा। मतलब ऐसे आइडिया आपको लग जाएगी किस बजट के अंदर रहते हुए आप किस तरह के पीसी बिल्ड कर सकते हो, ठीक है। तो देखो कुछ लोगों का बजट होता है भाई 10,000 और 10,000 के अंदर ही उनको फुल सेटअप चाहिए, ठीक है, फुल सेटअप। और कुछ लोगों का बजट होता है भाई 20,000 और 20,000 के अंदर उनको फुल सेटअप चाहिए। और कुछ लोगों का बजट होता है 30,000 और उनको इस बजट के अंदर मतलब फुल सेटअप चाहिए। और कुछ लोगों का बजट ऐसा भी होता है भाई, उनका सिर्फ प्रोसेसर के प्राइस होते हैं भाई 30,000 40,000, ठीक है। अब मतलब आप समझ सकते हो जिसके पास जितना बजट होगी उसका जो पीसीबिलिटी वो बहुत ही बढ़िया होगी। और आज का जो वीडियो है मैं शुरू करूंगा 10,000 से, ठीक है। मतलब अगर आपका बजट है 10,000 तो 10,000 के अंदर आप बहुत बढ़िया पीसी बिल्ड कर सकते हो। इसको आप यार एजुकेशन पर्पज के लिए यूज़ कर सकते हो, बेसिक सा काम जैसे यार माइक्रोसॉफ्ट के जो भी कुछ काम होते हैं इसको आप यूज़ कर सकते हो। साथ में थोड़ा बहुत फोटोशॉप पे काम कर सकते हो, इंटरनेट ब्राउजिंग, साथ में वीडियो अगर देखना है, ठीक है, थोड़ा बहुत मतलब जो भी कुछ बेसिक काम है इसको आप इजीली इसको यूज़ कर सकते हो। लेकिन हाँ, इसके ऊपर जाके आप थोड़ा बहुत अपग्रेड कर दोगे तो इसमें ऊपर आप गेम भी खेल सकते हो। वो मैं आगे जाकर आपको बताऊंगा क्या कुछ करना होगा आपको, ठीक है। और आज की इस वीडियो में हम जो 10,000 के अंदर पीसी बिल्ड करेंगे वो होगा इंटेल के ऊपर। तो बात करते हैं एक बार हमारे प्रोसेसर की। तो एक बार हम यूज़ करेंगे इंटेल की कोर i5-3470 प्रोसेसर। तो देखो ये जो i5-3470 प्रोसेसर एक टाइम की भाई बहुत बढ़िया प्रोसेसर था, बहुत बढ़िया प्रोसेसर, ठीक है। और ये जो प्रोसेसर एक क्वाड कोर प्रोसेसर है, इसमें आपको 4 कोर और 4 थ्रेड देखने को मिल जाएगी। अगर इसकी स्पीड की मैं बात करूँ, इसका जो बेस स्पीड है ये भाई 3.20 गीगाहर्ट्ज़ और इसका जो मैक्स स्पीड है ये आपको 3.60 मेगाहर्ट्ज़ के ऊपर देखने को मिल जाएगी। तो बात करें इस प्रोसेसर के टीडीपी की, तो देखो ये जो प्रोसेसर ये 77 वाट पावर कंज्यूम करता है और साथ में 22 नैनोमीटर के ऊपर ये प्रोसेसर बेस है। और बात करें प्रोसेसर के मेमोरी सपोर्ट की, तो देखो ये प्रोसेसर DDR3 रैम सपोर्ट करते हैं। DDR3 का जो 1333 वाला रैम और साथ में 1600 मेगाहर्ट्ज़ वाला रैम है, ये दोनों ही सपोर्ट करते हैं। अगर आपके पास ये दोनों में से कोई ऑप्शन है तो आप इस दोनों में से किसी भी एक रैम को आपके सिस्टम में लगा के इसको यूज़ कर सकते हो। और यहीं पर मैं जो भी प्रोडक्ट की मैं बात कर रहा हूँ ना, उसका जो प्राइस है नीचे आपको मेंशन देखने को मिल जाएगी और इसका जो बाय लिंक है ये आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चाहे तो आप लोग डिस्क्रिप्शन से लिंक से भी इसको आप चेकआउट कर सकते हो। अगर इस प्रोसेसर के मैं प्राइस की बात कर 2000 के अंदर ही आपको अमेजॉन, फ्लिपकार्ट या फिर ऑफलाइन मार्केट में इजीली देखने को मिल जाएगी। चाहे तो आप लोग किधर से भी इसको बाय करके इसको यूज़ कर सकते हो। और हमारा जो दूसरा कंपोनेंट्स है वो भाई हमारा मदरबोर्ड। तो यहीं पर हम जो मदरबोर्ड यूज़ करेंगे वो भाई जेब्रॉनिक का H6 मदरबोर्ड। और इसका जो प्राइस है भाई पड़ेगा आपको 2290 रुपया के आसपास, यानी 2300 रुपये के आसपास। आप लोग ऑफलाइन ऑनलाइन चेक कर सकते हो, ईजिली आपको मिल जाएगी। और उसके बाद आते हैं हमारा रैम। यहीं पर हम यूज़ करेंगे 4 GB का एक रैम, जो कि भाई 1333 या फिर 1600 मेगाहर्ट्ज़ की कोई सा भी रैम आपको इजीली ऑफलाइन मार्केट या फिर ऑनलाइन में इजीली देखने को मिल जाएगी। और इसका जो भी कुछ प्राइस है आप लोग नीचे यहीं पर देख सकते हो, इसका प्राइस आपको इजीली मिल जाएगी। यहीं पर हम लोग 8 GB का रैम भी यूज़ कर सकते थे, लेकिन हमारा जो बजट है वो भाई 10,000 और 10,000 के अंदर हिसाब से हमें 4 GB रैम, अगर आप लोग चाहे तो इधर थोड़ा बहुत बजट ऐड करके 8 GB रैम भी लगा सकते हो। और इसके बाद आते हैं स्टोरेज। तो यहीं पर आप लोग 2 तरह की स्टोरेज यूज़ कर सकते हो, जैसे एक SSD, दूसरा हार्ड डिस्क। तो यहीं पर आपको 128 GB का जो SSD आती है ये आपको 700 से 800 के अंदर इजीली ऑफलाइन ऑनलाइन मिल जाएगी। क्योंकि हम SSD इसीलिए यूज़ करेंगे, हमारा जो विंडोज सिस्टम है अगर मैं SSD में इंस्टॉल करूँगा तो इसका जो परफॉर्मेंस है बहुत ही बढ़िया मिलेगा, इसीलिए हम यहीं पर SSD मैं रिकमेंड करता हूँ। और उसके बाद आते हैं हमारा हार्ड डिस्क। तो कहीं पर आपको 500 GB का यानी 500 GB का हार्ड डिस्क इजीली आपको मिल जाएगी 1500 के अंदर। ऑफलाइन चेक करो या फिर ऑनलाइन चेक करो, इसलिए कई बार भी आपको देखने को मिल जाएगी। और इसके बाद आते हैं कैबिनेट। तो देखो कैबिनेट एक ऐसा चीज़ है, हर किसी का अपना अपना चॉइस होता है। क्योंकि हमारा जो बजट है वो भाई 10,000 के अंदर हमें मतलब पीसी बिल्ड करने, और इसी हिसाब से हम जो पावर सप्लाई साथ में कैबिनेट लेंगे, इसका प्राइस आप लोगों को पड़ेगा एटलीस्ट 2000 से 2500 के अंदर। आपको बहुत बढ़िया बढ़िया कैबिनेट देखने को मिल जाएगी। आप लोग ऐसे आप लोग इसको एक चूज़ कर सकते हो। तो मतलब यहीं पर मैंने मदरबोर्ड, रैम, प्रोसेसर और साथ में कैबिनेट, SSD जितने भी प्राइस के मैं बात कर रहा हूँ ना, आप लोग साइड में देख सकते हो मतलब कितना अभी बजट हुआ, ठीक है। आप लोग इसके हिसाब से अंदाजा लगा सकते हो आपके बजट कितना हुआ। देखो 10,000 के अंदर हमें सभी बिल्ड कर दिया। अगर आपको मॉनिटर और कीबोर्ड की ज़रूरत पड़ेगी ना, तो मैं यहीं पर आपको जोड़ देता हूँ कीबोर्ड और मॉनिटर। तो देखो एक बार आपको 3,000 के अंदर आपको 720p वाला मॉनिटर मिल जाएगी, साथ में
500 के अंदर आपको कॉम्बो कीबोर्ड माउस भी देखने को मिल जाएगी। और टोटल जोड़ लेता है तो आपको टोटल यहीं पर आपको देखने को मिल जाए टोटल कितना प्राइस आती है। आप लोग इससे आप लोग आपका बजट सेट कर सकते हो। और एक बात मैंने आपको पहले बताया था, थोड़ा बहुत अपग्रेड करोगे ना तो इसमें भी यार आपको गेम वेम खेल सकते हो। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको रैम को थोड़ा बहुत अपग्रेड करना पड़ेगा। यहाँ पर ये मदरबोर्ड डुअल चैनल रैम भी सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप अगर आप लोग चाहे तो 4GB करके 2 लगा लो रैम, या फिर 8GB करके 2 लगा लो। और इसके साथ आप यार भाई 750 Ti लगा लो, ठीक है। बहुत बढ़िया आप लोग इसमें भाई 720p में गेमिंग कर सकते हो। GTA 5 भाई बहुत ही आराम से चल जाएगी। तो गाइस यही था इस वीडियो में। तो आगे जाके हम और भी कुछ पीसी बिल्ड करेंगे और भी बहुत बढ़िया बजट के अंदर, ठीक है। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दो, ताकि हम जैसे कोई नया वीडियो अपलोड करो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अगर आप लोग का कोई रिक्वेस्टेड वीडियो है तो आप लोग मुझे कमेंट में बता सकते हो, उसके ऊपर भी हम वीडियो बनाएंगे। सो गाइस बाय, थैंक यू, सी यू नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।